समर जी प्लीज पिकअप द कॉल। समर से आपका फोन बज रहा है, कृपया करके अपनी फोन उठाइए और बात कीजिए। हेलो समर जी, आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं, किसी को आपसे इम्पोर्टेंट बात करना है इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो कृपया करके अपना फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो समर से प्लीज पिकअप द कॉल। समर जी, आप कहाँ पर बिजी हो, आप क्या कर रहे हो, आपके फैमिली वाले आपको कॉल किए हैं। सो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो समर से प्लीज पिकअप द कॉल।